बकरा ईद स्पेशल बीफ बनू पुलाव बनाने का बहुत ही आसान तरीका। जी हाँ जी, बकरा ईद ईद उल अज़हा स्पेशल आज की रेसिपी बनू बीफ पुलाव की बहुत ही ऑथेंटिक और मज़ेदार सी रेसिपी, जिसको बेहद आसान तरीके से तैयार किया गया है, जो कि आपकी दावतों में रौनक बख्श देगी, जान डाल देगी इंशाल्लाह। और आप इसको मिस मत करिएगा, इस वीडियो को आप ज़रूर वॉच करिएगा और इस बीफ बनू पुलाव को ज़रूर ट्राई करिएगा अपनी दावतों में, ख़ास तौर पे ईद के मौके पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे तमाम देखने वाले सुनने वाले बहन भाइयों को मेरा बेहद सलाम। दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब पे अपना फजल करम फरमाए रखे। जी वीवर्स, तो मेरे बहन भाइयों, आज हम आपके एनएस किचन में आपके साथ शेयर करेंगे बीफ बनो पुलाव बनाने का बहुत ही आसान और ऑथेंटिक तरीका। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने बीफ ले लिया था, जिसको हमने प्रेशर कुकर में डाल दिया था टेंडर करने के लिए। यहाँ पे साबुत गरम मसाला हमने, जिसमें दालचीनी, बड़ी इलायची और लौंगे शामिल हैं। साथ ही हमने यहाँ पे सौंफ ले ली थी, ये मैं आपको यखनी बनाने का तरीका बता रही हूँ। और साथ ही यहाँ पे हमने साबुत धनिया ले लिया था और इनको हमने साथ ही गोश्त के डाल के, और फिर इसके साथ हमने नमक ऐड कर देना है। यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्चें हमने इसके अंदर ऐड कर दी हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमने इकट्ठे डाल देनी है। साबुत एक हमने लहसुन इस्तेमाल करना है, वो भी हमने इसके अंदर ऐड कर दिया। यहाँ पे एक अदद प्याज, जिसको हमने रफली कटिंग कर लिया था, वो भी इसमें शामिल कर देना है। अच्छा जी, अब यहाँ पे ना हमने पानी इतना ऐड करना है कि गोश्त जो है वो इसके अंदर बहुत अच्छी तरह से डिप हो जाए, और इसको प्रेशर लगा दिया हमने। विसल बजने के बाद आप टाइम नोट कर लें, जितने टाइम में गोश्त टेंडर होता है उतना आप नोट कर लें। अच्छा जी, इतनी देर में हम तैयार कर लेते हैं इसके मसाले को, जितनी देर में गोश्त टेंडर हो रहा है। और यहाँ पे हमने प्याज ले लिया था, और इसके साथ बन्नो पुलाव बनाने के लिए हमने घी का इस्तेमाल करना है। घी में इसका फ्लेवर बहुत मज़ेदार आता है। और यहाँ पे तकरीबन हमने 1 कप जो था वो घी का इस्तेमाल किया है। साथ ही यहाँ पे हमने बारीक कटिंग किया हुआ प्याज ले लिया था, इसको हमने इसके अंदर शामिल कर देना है। और इसको अब हमने करना है खूब, बहुत अच्छी तरह से फ्राई करना है। अच्छा जी, यहाँ ना एक बात मैं आपको बता दूँ कि मुसलसल आप प्याज जब फ्राई कर रहे हो तो उसमें चम्मच चलाते रहिएगा, ताकि इक्वल कलर आए हर प्याज के ऊपर। कहीं से ज़्यादा या कम ना हो जाए। और प्याज ब्राउन हो रहे हैं, इतनी देर में हम मसाला जो है वो तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे 4 अदद मैंने टमाटर ले लिए थे। इसके साथ ही मैंने लहसुन का इस्तेमाल किया था, अदरक लहसुन इसके अंदर ऐड कर देना है। इसके साथ ही इसमें हरी मिर्चों को हमने ऐड कर देना है। और ये बहुत ही आसान तरीका है बनू पुलाव बनाने का। आप इस तरीक़े को ईद की दावत में ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसके साथ ही इसको हमने पेस्ट बना लिया, जैसा कि आप देख रहे हैं, ब्लेंड करके इसकी कुछ लुक ऐसे आ गए। अब जैसे ही ब्राउन हो गए हैं प्याज। अच्छा, यहाँ मैं आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात शेयर कर दूँ कि अगर जो कलर आप अपनी पुलाव का लेना चाहते हैं, जितना ब्राउन, उतने ही डार्क ब्राउन आपने प्याज करने हैं। और जैसे ही ये कलर आ जाएगा गोल्डन सा खूबसूरत सा, तो इसके अंदर जो हमने टमाटर, हरी मिर्चें और लहसुन की पेस्ट बनाई थी वो ऐड कर देनी है। और इस पॉइंट पे इसको फिर हमने खूब अच्छी तरह से भुनाई करनी है। बनू पुलाव की सबसे अच्छी बात ये होती है कि इसकी भुनाई बहुत ज़बरदस्त होती है, और ये कुक होता जाएगा इतनी देर में, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि घी निकलना शुरू हो गया है और अब इस पॉइंट पे हमने मीडियम आंच कर देनी है। और चलते हैं, अब गोश्त चेक कर लेते हैं कि वो कितना टेंडर हो गया है। और यखनी जो है वो कुछ इस तरह की आ गई है। गोश्त इसमें से हमने अलग कर लेना है, और यखनी को हम बाद में जो है इस्तेमाल करेंगे। और चावल भी इतनी देर में मैंने भिगो के रख दिए थे। यहाँ पे मैं सुपर कर्नल बासमती राइस इस्तेमाल कर रही हूँ। आप जो आप लोग इस्तेमाल करते हो वो आप इनको पहले से भिगो के रख दीजिए आधा घंटे के लिए। और इतनी देर में जब हमने देखा तो गोश्त को अलग कर लिया था, और ये माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त टेंडर था। और ये पुलाव की खूबसूरती यही होती है कि गोश्त जितना अच्छा गला हुआ होगा उतनी ही मज़ेदार बनेगी। और मसाले के आप लुक चेक करें, माशाल्लाह ये कितनी ज़बरदस्त लग रही है। और जब इस तरह की लुक आ जाए तो इसके अंदर हमने जो मीट था उसको शामिल कर डाल के, और इसको हमने और भुनाई करनी है, ताकि एक ना फ्लेवर जो है वो आ जाए मसाले का भी मीट में। और यखनी में से सारी जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, जो हमने साबुत गरम मसाले वगैरह ऐड किए थे, वो सब हमने इसमें से स्ट्रेन कर लेने हैं, और यखनी को हमने बाद में इस्तेमाल करना है। और अच्छी तरह गोश्त की और मसालों की थोड़ी सी भुनाई करने के बाद तकरीबन 5 मिनट के लिए आप इसको खूब अच्छी तरह से कुक कर लें। जब आप देखें कि लुक इसकी इस तरह की आ रही है और खुशबू भी बहुत ही लाजवाब आ रही थी, तो इसके अंदर आप यखनी मेजरिंग करके आपने ऐड करनी है। यहाँ पे हमने 1 केजी जो थे राइस लिए थे, और इस हिसाब से 2 लीटर हम इसमें पानी का ऐड करेंगे। यखनी की फॉर्म में कर लें, जिससे फ्लेवर जो है वो बनू पुलाव का आपका बहुत ज़्यादा उठ के आएगा। और इसके बाद जो भीगे हुए चावल थे वो हमने इसके अंदर ऐड कर देना है, और इनको हमने मज़ीद थोड़ी देर के लिए कुक करना है, ताकि जो है इनका पानी जो है वो ड्राई हो जाए, यखनी और मसाले जो हैं वो अच्छी तरह से चावलों में फ्लेवर देना शुरू हो जाए।
अच्छा, यहाँ मैं आपको एक मज़े की बात बताऊँ कि बीफ की जो पुलाव है ना, वो जब इस पॉइंट पे आती है तो इतनी कोई मज़ेदार खुशबू किचन में आ रही होती है ना, कि आपका दिल चाहता है कि बस इसको फ़ौरन से ही दम लग जाए। और अब जैसे आप देख रहे हैं कि यख़नी जो है वो ड्राई होना शुरू हो गई थी, और ड्राइज़ जो हैं वो कुछ इस तरह की शक्ल देने लग गए हैं। तो फिर ये इसको अब हमने दम पे लगा देना है, और दम के बाद जो है इसकी लुक माशाल्लाह इतनी ज़बरदस्त आ जाएगी कि आप जब इसे दावत में बनाएँगे, और ख़ास तौर पे अब ये ईद आने वाली है तो इसकी दावतों में इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। ये इंशाल्लाह आपके सारे गेस्ट को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अब इसको मैंने दम लगा दिया था बिल्कुल हल्की आँच पे, नीचे तवा रख लें आप। अच्छा, यहाँ एक टिप मैं आपके साथ शेयर करती जाऊँ कि नीचे तवा रखने से, जब दम लगाते हुए रखते हैं तो नीचे से जो होती है ना खुरचन नहीं बनती बिल्कुल भी, और पुलाव को दम भी बहुत ही ज़बरदस्त आता है माशाल्लाह। तो आप तवा रख के ज़रूर ट्राई करिएगा दम को। और अब हमने इसका ढक्कन खोल के देखा तो माशाल्लाह माशाल्लाह पुलाव जो थी वो बहुत ही ज़बरदस्त रेडी हुई थी माशाल्लाह। इसका एक-एक चावल जो था वो खिला-खिला सा माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बना था। और यकीन करती हूँ कि ईद स्पेशल, ईद उल अज़हा की स्पेशल ये रेसिपी आपको यकीनन पसंद आई होगी। बीफ बन्नू पुलाव की ये रेसिपी आप अपनी ईद की दावत में ज़रूर ट्राई करिएगा इंशाल्लाह, या आपको बहुत मज़ा करवाने वाली है। तो इसको मैंने सर्व किया था फिर सलाद और रायते के साथ, जो कि जस्ट खूबसूरती देने के लिए किया था, वरना इसके बगैर भी ये पुलाव बहुत मज़ेदार बनी थी। और इसके साथ ही यकीन करती हूँ कि इस ईद स्पेशल रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करेंगे अपनी ईद के मौके पे। यकीन करती हूँ कि ये बनो पुलाव बीफ की आसान सी मज़ेदार सी रेसिपी आपको यकीनन पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। इसके साथ ही इजाज़त दें, अपनी बहन को दुआ में याद रखिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।